मैं जदों प्लस वन च वाल कटाए आ ते मैनू चेते आ साडे घर दे वाहवा दिन नहीं मेरे नाल बोले दस्तार सजाई आ इहदे विच सो ओह किवें दी फीलिंग सी अभी जदों किते पग बंधदे आ उदां ही तुसीं प्राउड फील करदे हो सो तुसीं अपनी पर्सनल लाइफ च किसे मोमेंट ते इदां दी चीज फील कीती कि तुसीं भी अनसेफ फील कीता होवे ऑफ कोर्स मैं जदों बॉम्बे आई मैनू कुछ पता नहीं सी ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕੌਣ ਮੈਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਯੂ ਨੋ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਕਦੇ ਕਦੇ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਕੌਨਫਲਿਕਟਸ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਐਂਡ ਕੋਈ ਇੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਫਿਲਮ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਫਿਲਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਦਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਸੀਨ ਇੱਦਾਂ ਵੱਧ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਘੱਟ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬੰਦਾ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਇਸ ਫਿਲਮ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਸਪੋਰਟਿੰਗ ਬਣ ਕੇ ਹੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਫਿਲਮ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸੀਗੀ ਦੀ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਹੈ ਪੂਰੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਨਾ ਜੋ ਜੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਫੇਸ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਟਫ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਇੱਕ ਇਕੱਲੀ ਔਰਤ ਦੇ ਲਈ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸੈਡ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦਾ ਯੂ ਨੋ ਗਲਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਆ ਦੇ ਟੇਕ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਆਫ ਸੱਚ ਵਿਮਨ ਐਂਡ ਗਰਲਸ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੂਝਵਾਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਦੇ ਮੈਸੇਜ ਆਏ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੇ ਫਿਲਮ ਦਾ ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਸੀਨ ਜਿਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬੁਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਲਾਇਆ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੇ ਕਈ ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਕਈ ਫੈਮਿਲੀਆਂ ਜੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਬੀਤੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਖੁਦ ਕਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਇਹ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਮੈਚ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਉੱਦਣ ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰੀ ਨੂੰ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਯਾਰ ਇਹ ਇੱਕ ਸੰਤਾਪ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹੰਢਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਦਿਲੀ ਤਮੰਨਾ ਆ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਮੈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਹੁਣ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮਤਲਬ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਆਈ ਵਾਸ ਲਾਈਕ ਮਮ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਗਾਣਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮਿਲਦੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਜੀ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਾਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਰਿਸਪੈਕਟ ਹੈ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋ ਪੰਜਾਬ ਟੀਵੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਸਰਾਂ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਇੰਝ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਹ ਕਰੈਕਟਰਸ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਉੱਠੇ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੱਚ ਬਿਆਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਾਡੀਆਂ ਹੱਡ ਬੀਤੀਆਂ ਅਤੇ ਜੱਗ ਬੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਹਿਣੀ ਬਣਦੀ ਆ ਕਿ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸਟਾਰਕਾਸਟ ਉਸ ਮਕਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਫਿਲਮ 24 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਟ੍ਰੇਲਰ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਭ ਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੁਝ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਕੀਤਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦਰਦ ਨੂੰ ਜੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਉੱਪਰ ਹੰਢਾਇਆ ਜਾਂ ਹੰਢਾ ਰਹੇ ਨੇ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸਟਾਰਕਾਸਟ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਆ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਬਿੱਲਾ ਜੀ ਅਦਿਤੀ ਸ਼ਰਮਾ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਜਸ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਭ ਦਾ ਸਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਕਿ ਕੁਝ ਫਿਲਮਾਂ ਕੰਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਕੁਝ ਫਰਜ਼ ਜੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਫਿਲਮ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਏ ਮੇਕਰ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟਿਵ ਵੀ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਜੁੜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਫਿਲਮ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਵਾਲੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਣੀ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹੀ ਫਿਲਮ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਚੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਹੀ ਫਿਲਮ 'ਤੇ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਟੱਚ ਕਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ
वैसे तो अजक हर एक मेकर इदा हों किसी भी हीरो कोई भी प्रोडक्ट बना भी आप कमरशियल चीज़ करिए कमरशियल ही चीज़ करिए पर मैं लगता जे आप लोगों की गल करा लोगों के दिल दल करा जो लोगों की दर्द है चीज़ है तो उन्होंने जो आप सामने लैके आवे वह भी एक कमरशियल ही एंगल सोचने जे एज ए आप एक एज ए प्रोड्यूसर के पक्ष तो सोचिए तो इस फिल्म बना के इस फिल्म एक्ट करके सच्ची बहुत ही अपने आप में माण महसूस कर रहे हैं। उस तो अलावा जो इस फिल्म का ट्रेलर आया ट्रेलर दे इन्ने सारे बहुत बहुत सूझवाना दे बहुत फैमिलीज़ दे मैसेज आए भी साड़ियाँ कहानियां ने साढ़े नाल जुड़िया हुई कहानियां ने तो होर ज़्यादा सानू चंगा लग्या कि असी कामयाब हो गए इस फिल्म नू बनाउण लई। सो नीरू मैम बहुत सारिया फिल्मा है ना रिलीज़ हो रही ने आ रही ने बहुत पसंद भी किया जा रहा सो इदा के कंसैप्ट लैके आना तो परसनली कितना इंपॉर्टेंट लगता है कि हाँ इस चीज़ पर जरूर काम किया जाए इदा की फिल्म सिनेमा जरूर आनी चाहिए। मैं बहुत इंपॉर्टेंट लगे क्योंकि मैं बहुत लोगों ने सवाल भी पूछा कि तुम साड़ी स्टोरी कदों दिखाओगे साड़ी रियलिटी कदों दिखाओगे बी एट यू नो जो कुड़िया सिंगल मॉम्स जो बाहर रहिंदियां अब्यूसिव रिलेशनशिप्स विच रह चुकिया ने स्टूडेंट लाइफ के उत्ते सो अक्सर ये सवाल किए जाते हैं मैनू। सो मैं बहुत खुश सी कि फाइनली मतलब टीम ने सोचा यू नो जगदीप ने स्टोरी लिखी एंड द रियल ट्रू स्टोरीज बेस्ड ऑन ट्रू ट्रू इंसिडेंट्स सो मैं बहुत खुश हाँ कि वी मेड अ एंटरटेनिंग फिल्म बट बेस्ड ऑन ट्रू इंसिडेंट्स। सो सर मैं थोड़ा देख रही थी लाइव जो गल कर रही थी कि ट्रेलर रिलीज़ हुआ तो बड़े सारे मैसेजेस आए तो कुछ लोगों का यह कहना कि असं अपने परिवार के नाल जाके इस फिल्म को देखा। हाँ जी बिल्कुल मैं इदा भी मतलब जे मैं भी इस फिल्म का पार्ट ना होंदा जे मैं दर्शक के तौर पर तो जरूर मैं आपकी फैमिली नाल जिहड़ी साडी अगे वाली जनरेशन है मेरे छोटे भरा ने उन्हां नाल देखदा ते उन्हां नूं दिखाउंदा कि हाँ इदा एक कहानियां ने रोज़मर्रा की जिंदगी साडे परिवारां दे विच चलदा सारा कुछ साडे आम घरां दीआं गल्लां ने और उदों जे उत्ते उठीए ते साडे पिंडां दीआं साडे सूबे दीआं गल्लां ने जिहड़ियां एक मतलब एक जिवें हादसा कह दिए चाहे एक मैमरी कह दिए कि उदों वो होया सी ते उदा रीज़न की सी क्यों होया सी सो चीज़ां असी कोशिश की है कि हर एक पक्ष जिहड़ा पंजाब दा जां साडे परिवारां दीआं गल्लां ने वो इस फिल्म दे विच जरूर असी दिखा सकीए और मैनूं लगता कि सारी टीम ने बहुत मेहनत की ते किसी हद तक भाई उन्होंने फिल्म देखी है और चंगा मैम उन्हां दा भी बहुत वड्डा एक्सपीरियंस है फिल्मां नूं लैके चंगा ही रिस्पोंस आ रहा और उदों बाद जिहड़ी गल लोकां ते आ जांदी है सारी लोकां दा भी हुण तक दा जिहड़ा रिस्पोंस है चाहे वह गीत ने फिल्म दे चाहे टीज़र सीगा पहले दिन तो ही चाहे ट्रेलर सी सारयां नूं बहुत वधिया रिस्पोंस आया असीं आस करदे हां कि स्रोते इस साडी मेहनत नूं जरूर बूर पाउणगे जी। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स जोड़े मैं नीचे देखे देखने को मिल रहे थे कि इदा का सिनेमा असं चाहते सी पंजाबी इंडस्ट्री के जिवें का सिनेमा हुण आ रहा है। थैंक यू मतलब बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट आ बट मैं किसी फिल्म नू नेगेटिव नहीं कहूँगी या आ नहीं कहूँगी कि बस मतलब असी सब तो वधिया फिल्म्स बना रहे हैं आई थिंक लॉट ऑफ गुड फिल्म्स हैव बीन मेड एंड उसे करके असी आज इत्थे बैठे हाँ एंड फिल्म इंडस्ट्री साड़ी चल रही है पर आई एम हैप्पी कि ऑडियंस एक्सैप्ट कर रही है क्योंकि असी भी बनाना चाहते हैं डिफरेंट स्टोरीज डिफरेंट मतलब एक असी कॉमेडी भी बनावांगे आई नहीं कि असी कॉमेडी फिल्म भी नहीं बनावांगे बट आई एम हैप्पी कि द ऑडियंस हैज एक्सेप्टेड इट एंड मैनू लगता है कि जो साड़ी टीम बनी है फाइनली सारे एक पेज ते आ कदी कदी आई हुंदा कि यू नो कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत हुंदियां ने एंड कोई एक पेज ते नहीं आउंदा तो फिल्म भी खराब हुंदी है सो आई ऑलवेज फील लाइक हुण इन फ्यूचर ऑलसो कि जो भी कनैक्टेड आ फिल्म नाल इट शुड बी अ टीम क्योंकि मैनू लगता है कि प्रोजेक्ट हमेशा ख़राब ही हुंदा है तो वो तुसी भी महसूस करते हैं तो सानू तो लगता ही लगता है सो आई थिंक एक टीम का एक कॉन्क्रीट टीम होना बहुत जरूरी है। सो अदिति मैं थोड़े करैक्टर के बारे जानना चाहाँगी एक स्टूडेंट लाइफ जो बाहर की दिखाई गई है तुम बड़ा नेड़े हो उस चीज़ को महसूस किया होगा जो असं किसी करैक्टर निभाने तो अभी काफ़ी सर्च भी करते काफ़ी वर्क भी करते सो किवें एक्सपीरियंस तुहाड़ा रहा तो किड़िया चीज़ा लगियां कि हाँ बाहर बच्चे इन्ना मुश्किलों बहुत ज़्यादा झेलते हैं जी। जो मैं उत्थे गई पहले तो मैंने लगा कि कहानी है तो कैरेक्टर बड़ा सोहना लगे मैं एंड दैट्स वाई वॉज डूइंग दिस फिल्म पर जो मैं उत्थे गई मैं काफ़ी सारे स्टूडेंट्स नू मिली तो साडा दे वॉज कपल ऑफ दैम ड्राइविंग अस अराउंड एंड जिन्होंने मैंने बताया कि असी तो स्टूडेंट सी तो इतने आके बट कम भी करना पैंदा है तो सम ऑफ दैम वर इलीगली ऑलसो वर्किंग देयर एंड
पर दैट लाइफ इज बड़ी मुश्किल है इत्थे उत्थे लाइफ तो बड़ी मुश्किल है इट्स नॉट ईजी तो मैं याद है जो मैं कॉलेज में सी तो मेरे पेरेंट्स उत्थे वो दिल्ली नहीं रहते तो मैं अपना कॉलेज उत्थे करती थी तो आई रिमैंबर एक महीना दो महीना हो जाता मैंने कितना मन करता सी चलो आई वांट टू गो होम सो जस्ट इमेजिन पीपल लिविंग देयर जेडे पैसे कमाउन आई थिंक उन्हों का मेन फोकस सी पढ़ाई तो मैं लगता सेकेंडरी स्टूडेंट वीजा तो जाते हैं बट आई थिंक मोर दैन पढ़ाई उनका होंगे कि अपना फ्यूचर बैटर करिए पैसे कमाइए अपना फ्यूचर बैटर करिए घरें भी पैसे भेजिए फैमिली का भी सपोर्ट करिए तो आई थिंक बहुत बहुत स्ट्रगल है तो गल करिए बहुत सारिया चीज़ा जड़िया हंडाइया जाए अपने पिंडे तो कहें जिन्हें पीड़ा हंडाई हो महसूस करता अं ट्रेलर देख रहे हैं तो कितने ना कि शायद असं उस माहौल रहे भी ने बट असं फील कर रहे हैं उस दर्द न उस चीज़ में इतने बैठे हुए ही तुम उन्हें करैक्टर निभाया आ सो किवें वो जर्नी रही आ किन्नी बार तुसी टुटे किन्नी बार तुसी चीज़ों महसूस किया ज फिल्म का कोई अजिहा सीन जिन्हें तुहानू भी बुरे तरीके हिलाया हो पहला तो मैं इन्होंने जीडिया कहानियों की गल करा इन्हें कहानियों के कई दोस्त मित्र कई फैमिलियाँ इदा दगियां ने जिन्हों बीतियां नेगे गल् बहुत ने पर उन्होंने मेरे अपने खुद कई रिश्तेदार है जिन्हों दहानियों बहुत मैच कर दया मेरे अपने आले दुआले बॉक्स जो तुम अपने आले दुआले कई सोचते हैं मैनू अपने खास मेरे रिश्तेदार की गल कर सोचने लगे ने भी अगले साल आवेंगे दो साल बाद आवेंगे यार जीता करता है पर असी आ नहीं सकते सोच के ये गए से भी दो साल बाद मुड़े आवेंगे चार पैसे कमा के मुड़े आवेंगे मुड़े फिर किसी तो नहीं जाता क्योंकि उतों के कारोबार ला लो उतों के अपने सिस्टम हो जाने तोड़िया उ अपने घर ले लें फिर थोड़ी उदा किस्त चल दिया रहने ज्यों ज्यों थोड़ी छावं बढ़ जाने उवें उवें थोड़े तो बोझ बढ़ता जाता है उस बोझ के अंडर बहुत ही ज़्यादा फैमिलीज़ बहुत दोस्त मित्र फैमिलिया ने जिड़िया मैं देखा है जी करता उन्हों का पंजाब आने होर कि भी वेकेशन पर जाने उन्नी खिच नहीं होंगी जो कहे भी किसी होर से वो कंट्री जाना कितने होर जाना उन्ना नहीं पर जी पंजाबली उन्हों की चीस होंगी ऐसे वापस आने की मुड़न की अपनी फैमिली मिलने की वो जड़िया स्टोरिया इस फिल्म के दिखाइया वो असी ने खुद हंडाइया करके सानू ऐ लगे भी असी फिल्म की एक्टिंग नहीं कर रहे खुद जिदा नीरू जी ने कहा भी जो असी ने ट्रेलर देखा खुद देखा फिल्म मैं अपने आप में मैनू नहीं लग रहा कि मैं कोई कुलविंदर बिल है मैं ऐ लग रहा ये कोई तेजी नाँ का करैक्टर है नीरू जी का करैक्टर ला लो जस का मैं सच्ची इदा लग रहा है कोई एक बहुत ही कमाल का आगू हैगा जो पंजाब के हकों की गल कर रहा है अदिति बिल्कुल सारे अपने आप में ज्यों रहे से इस करैक्टर लिए ज्यों के जो चीज़ बन जाती है जो तुम्हें लग जाता भी ये चीज़ असी इस चीज़ को हंडा रहे हैं तो वो मैं लगता है वो बहुत ही ज़्यादा वधिया उहदे रिजल्ट निकलते हैं सो सर तुसी दस्तार सजाई है ये सो वो किवें दी फीलिंग सी क्योंकि अपने आप दे विच एक बड़ा अलग चाह मैं लगता कि हर कोई पंजाबी जरूर चाहेगा कि जिंदगी दे विच इदां दा करैक्टर जरूर करे जिथे उन्हूं सरदार सजाउण दा मौका नहीं डेफिनेटली ये तो चीज़ा शुरू तो छोटे होंदे तो साढ़े परिवारां च ने मैं तो जो स्कूल भी पढ़ता हुंदा सी ते मैनू चेते है कि असी छेवीं तो दस्तार बननी शुरू करती सी अलाउड नहीं सी पटका बनना तो मैं जो प्लस वन च वाल कटाए आ तो मैनू चेते आ साढ़े घर दे वाहवा दिन नहीं मेरे ना बोले चीज़ा तो अंदर ही होंदिया ने कि हाँ हमेशा लगता भी आ कि कैरी करिए और फिल्मों के विच तां खास करके और मेरे किरदार हिस्से आया और फिल्म तो बिना भी जो कि पग बनते हैं उदा ही तुसी प्राउड फील करते हो फिल्म च प्रोपर उस बंदे का किरदार मैं किया सो मैनू बहुत चंगा लग्या ये करके खुशी हुई बहुत मैम तुसी सिंगल पेरेंट का किरदार निभा रहे हो सो कितना टफ तुसी समझदे हो साडे समाज दे विच एक इकली औरत दे लई रहना अपने बच्चों के नाल सरवाइव करना क्योंकि चीज़ा देखने को तो कई बार लगता कि हाँ शायद उन्ना औखा नहीं है पर तुसी उस करैक्टर नु निभाया छोटे छोटे तुसी बरीकियां चीज़ों महसूस किया फिल्म असी एक सिंगल मॉम ले जिनू जिदे कोल रिसोर्सिस है नहीं जिनू लैंग्वेज की कमांड है नहीं एंड वो बेचारी मतलब कर कर जाके टॉयलेट साफ कर रही है देयर इज नथिंग रोंग इन इट बट जिनू मिसयूज किया जा रहा है तो वो एक लोग गलत इस्तेमाल भी करते हैं दैन यू नो उन्होंने लगता है कि कुछ भी कर सकते हैं शीज़ अ सिंगल मॉम ए तो यू नो सो बहुत सारिया मुसीबत आदि ने एंड मैं देखिया भी ने सुनिया भी उन्होंने बारे बट इट्स नॉट कि अनफॉर्चुनेट उन्हें को रिसोर्सिस नहीं होंगे वो बाहर चले जाते उन्हें को ना कोई फैमिली सपोर्ट आ ना फाइनैंशियल सपोर्ट आ सो वो बस सर्वाइव करने की कोशिश कर रहे हैं
ਅਤੇ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸੈਡ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੁਜ਼ੀਸ਼ਨ ਦਾ ਯੂ ਨੋ ਗਲਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹਨ ਦੇ ਟੇਕ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਆਫ ਸੱਚ ਵਿਮੈਨ ਐਂਡ ਗਰਲਸ ਐਂਡ ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਜੋ ਵੀ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਹੁਣੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਸਮ 700 ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਨਕਲੀ ਪੇਪਰਸ ਨਾਲ ਆਏ ਯੂ ਨੋ ਸਹੀ ਰਾਹ ਤੋਂ ਜਾਓ ਬਾਹਰ ਐਂਡ ਆਮ ਸੇਇੰਗ ਇਟਸ ਅ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਪਲੇਸ ਟੂ ਬੀ ਬਹੁਤ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਟਸ ਸੱਚ ਐਨ ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੋ ਨੀਰੂ ਮੈਮ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਜਿਵੇਂ ਹੈ ਨਾ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ ਤੁਸੀਂ ਸੇਫ ਫੀਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪਰ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਕਿਤੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਸੇਫ ਨਹੀਂ ਆ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਲਦੇ ਆ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪਰਸਨਲ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕਿਸੇ ਮੂਵਮੈਂਟ 'ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਫੀਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅਨਸੇਫ ਫੀਲ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਆਫਕੋਰਸ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਬੰਬੇ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ੈਲਟਰਡ ਘਰ ਤੋਂ ਆਈ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕੁਛ ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਬੰਬੇ ਆਈ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਕਲਚਰ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕੌਣ ਮੈਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਦੈਟਸ ਵਟ ਦੈਟ ਪਰਸਨ ਮੈਂਟ ਬਟ ਫੈਮਲੀ ਸਪੋਰਟ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸਰਵਾਈਵ ਨਾ ਕਰ ਪਾਉਂਦੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਮੇਰੀ ਸਪੋਰਟ ਨਾ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬੰਬੇ ਰਹਿ ਸਕਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪਰ ਨਵੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਯੂ ਨੋ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਐਂਡ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨਾ ਫਿੱਟ ਲੱਗਣਾ ਇਟ ਕੋਸਟ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਮਨੀ ਅਤੇ ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਸਟਰਗਲ ਸੀ ਬਟ ਫਿਰ ਯੂ ਨੋ I realized they hun main apne aap nu handle kar sakdi ha of course but I don't know jo jinniyan kudiyan vi jithe vi jande ha I just hope ke you know wo kisi tarah apne aap nu navigate kar saken in these very difficult situations ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਸਰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਪੂਰੀ ਸਟਾਰ ਕਾਸਟ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਅੱਛੇ ਸਟਾਰਸ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਬਟ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੱਡੀ ਸਟਾਰ ਕਾਸਟ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਨੀਰੂ ਮੈਮ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਨਫਲਿਕਟਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਬਟ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾ ਕੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏ ਜਨਤਾ ਦੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇ ਸੋ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਸਾਰੀ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਰਹੀ ਪੂਰੀ ਫਿਲਮ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਤਾਂ ਥਾਵੀਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਡਜਸਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਪਰ ਇੱਕ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਸ ਫਿਲਮ ਲਈ ਇਸ ਕਨਸੈਪਟ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦਿਲ ਤੋਂ ਸੀਗੇ ਕਈ ਕਨਸੈਪਟ ਕਈ ਫਿਲਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਦਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਸੀਨ ਇੱਦਾਂ ਵੱਧ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਘੱਟ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹੀ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬੰਦਾ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਇਸ ਫਿਲਮ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਸਪੋਰਟਿੰਗ ਬਣ ਕੇ ਹੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਫਿਲਮ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸੀਗੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀਆਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਹੈ ਪੂਰੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਨਾ ਜੋ ਜੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਫੇਸ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਈਗੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਰੱਖ ਕੇ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜੋ ਇਹਦੇ ਚੰਗੇ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖਿਆ ਕਈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਰੋ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਉਹੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਲਈ ਦਿਲ ਤੋਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਈਗੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਹੈ ਆਲ ਟਾਈਮ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਸ਼ੂਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਸ਼ੂਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਐਨਰਜੀ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਗੱਲ ਹੋਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਦਿਲੀ ਤਮੰਨਾ ਆ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਮੈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਹੁਣ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕੁਛ ਮੈਮ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋ ਅੱਜ ਮੈਮ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਮਤਲਬ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਆਈ ਵਾਸ ਲਾਈਕ ਮਮ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਗਾਣਾ ਜਿੱਦਾਂ ਜਸ ਵੀ ਆ ਮੈਂ ਆਲਮੋਸਟ ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹੀ ਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਐਂਦਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹਿਤੀ ਉਹ ਹੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿ ਪੂਰੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕਿ ਸਿੰਗਰ ਲਾ ਲਓ ਜਾਂ ਕੋਈ ਐਕਟਰ ਲਾ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸੋਚਦਾ ਹੋਊਗਾ ਮੈਂ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਨਾ ਸੋਚੇ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੋ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੈਂ ਅਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਰੀਅਲ ਸੱਚੀ ਕਮਾਲ ਦੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਦੋਂ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਈ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਉਹ ਦੂਸਰੀ ਹੀਰੋਇਨ ਬਾਰੇ ਵੀ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਕਾਮਯਾਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਹੈ
कि इन्हों ने आप तो कोई बड़ा या छोटा आर्टिस्ट कदे भी नहीं देखना, तो इन्हों दे कोई भी किसी तरह का टेंटरम नहीं है, ठीक है। सैट तो आते सारा अपने वर्गा ही समझ रहे, हसते रहते, यही इन्हें पॉजिटिविटी। कदम प्रोड्यूसर किसी डायरेक्टर मैं लगता है कदम एक अगों उदा बोले होने गए, रुखे बोले होने, क्योंकि यही राज हों किसी ने जी। हम मैं एग्जाम्पल दवा, गुरदास मान साहब की गल कर देंगे, तो उन्होंने हर एक बंदा सोचता है भी वह लीजेंड ने, हर बंदे नूं पता है वो एक पेशेंस जिहड़ी वड्डी चीज़ हुंदी है, इन्ना लम्मा समा कम करना, वो तुहाडी तरक्की ही चीज़ है कि तुहाडे अंदर सुकून है ते सब नूं तुसीं प्यार करदे हो। ਉਹੀ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਦੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਜੀ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਾਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਰਿਸਪੈਕਟ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਜੀ, ਸੋ ਅਦਿਤੀ ਮੈਮ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋ ਆਡੀਅੰਸ ਨੂੰ? ਬਸ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ, ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ 24 ਮਾਰਚ ਨੂੰ, ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਜਾਓ ਤੇ ਫਿਲਮ ਵੇਖੋ। ਤੇ ਅਸੀਂ आई थिंक पंजाबी सिनेमा बड़े अच्छे मोड़ पर है, तो बड़ी खूबसूरत फिल्मा बन रही हैं, अच्छे अच्छे कॉन्सैप्ट बन रहे हैं। सो असी सानू प्रमोट करना चाहिए, तो यू नैवर नो, वी हैव एन एंट्री एट द ऑस्कर्स और ईवन बिग बिग नैशनल अवार्ड्स, वाई नॉट। सो मैं सारा सबनों सपोर्ट करना चाहिए, सारे जाओ, बड़ी सुंदर फिल्म बनी है। सो जस मैं थोड़े को एक चीज़ जरूर जानना चाहूँगी, जाते जाते कि तुम रीसेंटली लाइव शो कर रहे थे, तो उन्होंने जो बेटी से फॉरन के बैठी से, मैं चाहनी कि वह चीज़, क्योंकि उही चीज़ा ने मैनू लगता है कि जिहड़ियां किते ना किते फिल्म दे विच भी दिखाई जा रही ने, कि हाँ अपना खून अपने इतों के लोग, पर यह दूरी जिहड़ी इन्नी पै चुकी। मैं वो हमेशा गल करदा हुंदा जी, एक जिंदगी मूवमेंट आउंदा जां थोड़े घरे मान लो बेबी ने जन्म लेना जां थोड़े किसी भरा दा विआह, तुसीं उत्थे नहीं हैगे, तुसीं वीडियो भी देख सकदे हो हज़ार वार, पर तुसीं वो मूवमेंट नूं कैश नहीं कदे भी कर सकते, उन्हें दुबारे मुड़ के नहीं आना कदे भी। सो वो इदा मतलब मैं खुद, मेरा स्टेज रुजगार है, मेरा किता भी है, मैं सीरीयसली उहदे फादर नूं देख के, क्योंकि वह कुड़ी बेचारी कल्ली उत्थे जिथे भी रह रही थी, कदे वह भंगड़ा पाउण लग जांदी सी बेचारी वीडियो कॉल ते ना, कदे उहदा फादर इदा दिखाउण लग्गिया सी हाँ भी आर्टिस्ट परफॉर्म कर रहे आ, अपने रिश्तेदार है आ इदा। और एक LCD लग लगी हुई सी जिथे जिवें हुण लगी है पिछे, उन्होंने सारे रिश्तेदार जुड़े हुए थे, होंगे अगे भी कई प्रोग्राम होंगे है, पर उदन उन्होंने बेचारी कुड़ी देख के मैं लग्या भी यार एक संताप ही है जोड़ा असं हंडा रहे हैं। और वाकई वो जगी ने बहुत वधिया गल कही कि वंड होया उदू बाद 84 आई, तो हुणे प्रवास है जोड़ा बहुत कुछ ठीक है, सानू लगता तरक्की है, पर साढ़े तो मैं लगता भी खो बहुत कुछ ज्यादा रहा। साड़ी फिल्म कल कल करैक्टर जोड़े इस फिल्म के पात्र ने वो रिलेट करते हैं, और डायलॉग बड़े वो कमाल देने, मैं लगता भी 24 तो बाद बड़िया चीज़ा ने जड़िया बदल जाएगियाँ लोगों भी, तो ओबियसली असी इस फिल्म का पार्ट हाँ। और एक चंगा सुनेहा जोड़ा जाऊगा, मैनू लगता कि काफ़ी जड़िया चीज़ा ने वो जुड़िया हुई ने इस फिल्म के नाल। लगता है कुलविंदर सर कि इस फिल्म को देखने तो बाद वो लोग जिहड़े बाहर बैठे ने एक बार जरूर सोचेंगे कि पंजाब जरूर जाया जाए। बिल्कुल जाना भी, जिहड़े हजे सोच रहे यही फिल्म तो साड़ी कह रही हैगी, जिहड़ा मेन इस फिल्म का मकसद है चल जिंदी है। चल जिंदी का मतलब यह है कि तुहाडे जो भी दिल दीआं गल्लां ने जो भी तुहाडे अंदर है वह अंदर दबा के ना रखो, जो भी फैसला लैना वह जल्दी लो, तो सारे कहो चल जिंदी। सो तुसीं मैम जांदे आ ऑडियंस नूं कुछ कहना? चल जिंदी है, मार्च 24 चल जिंदी है, चल जिंदी है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू, बहुत मेहरबानी, थैंक यू सो मच, प्रो पंजाब, थैंक यू। सो इसी मेरे नाल चल जिंदी फिल्म दे स्टार कास्ट इन्होंने से गलबात की थी फिल्म नू लैके। उम्मीद करदी हां तुहानू इंटरव्यू पसंद आया होगा, कमेंट करके जरूर दस्यो। हालेटस अपडेट नू चैनल देखते रहो प्रो पंजाब।